ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਖੁਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਆਸੀਸ ਦੀ ਬਰਕਤ ਦੇ। ਆਈਏ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਭੈਣ ਭਿਓ, ਆਪਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲੋਕਡਾਊਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਅੰਦਰ ਰਹੋ, ਕੀ ਇਹ ਗੱਲ ਬਾਈਬਲ 'ਚ ਵੀ ਲਿਖੀ ਹੈ? ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਵਚਨ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠ ਜਾਈਏ। ਆਈਏ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ, ਯਸ਼ਾਇਆ ਦੀ ਅੰਜੀਲ ਔਰ ਉਸਦਾ 26:20 ਵਚਨ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਵਚਨ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਯਸ਼ਾਇਆ ਦੀ ਪੁਸਤਕ 26 ਔਰ ਉਸਦਾ 20 ਵਚਨ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਂਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਬਾਈਬਲ ਖੋਲ ਕੇ ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਯਸ਼ਾਇਆ 26 ਔਰ ਉਸਦਾ 20 ਵਚਨ ਔਰ 26:20 ਵਚਨ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ। ਤੂੰ ਹੇ ਮੇਰੇ ਲੋਗੋ, ਆਓ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਕੋਠੜੀ ਮੇ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਕਿਵਾੜੋ ਕੋ ਬੰਦ ਕਰੋ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਤੱਕ, ਜਬ ਤੱਕ ਉਸਕਾ ਕ੍ਰੋਧ ਸ਼ਾਂਤ ਨਾ ਹੋ, ਤਬ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਕੋ ਛਿਪਾ ਰੱਖੋ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਇਹ ਸੱਚ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੋਦੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਰਹੋ। ਬਾਈਬਲ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਹੇ ਮੇਰੇ ਲੋਕੋ, ਧਿਆਨ ਸੁਣਨਾ, ਹੇ ਮੇਰੇ ਲੋਗੋ, ਆਓ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਕੋਠੜੀ ਮੇ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਕਿਵਾੜੋ ਕੋ ਬੰਦ ਕਰੋ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਤੱਕ, ਜਬ ਤੱਕ ਉਸਕਾ ਕ੍ਰੋਧ ਸ਼ਾਂਤ ਨਾ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਭੈਣ ਭਿਓ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਕਰ ਲਓ ਜਦ ਤੱਕ ਉਹਦਾ ਕ੍ਰੋਧ ਸ਼ਾਂਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਕ੍ਰੋਧ ਹੀ ਹੈ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਿਮਾਰੀ ਫੈਲੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੇ ਇਸੇ ਲਈ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਨੇ ਲੋਕਡਾਊਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਈਬਲ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਹਾਲੇਲੂਯਾ, ਕਿ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਲੁਕ ਜਾਓ, ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਕਰ ਲਓ ਜਦ ਤੱਕ ਉਹਦਾ ਕ੍ਰੋਧ ਸ਼ਾਂਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਔਰ ਲਿਖਿਆ ਤਬ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਛਿਪਾ ਰੱਖੋ। ਕਿੰਨਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਵਚਨ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਲੁਕੋ ਲਓ, ਛਿਪਾ ਲਓ, ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵਾਇਰਸ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਤੇ ਅਟੈਕ ਨਾ ਕਰੇ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਔਰ ਅੱਗੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਯਹੋਵਾ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਕੇ ਨਿਵਾਸੀਓ ਕੋ ਅਧਰਮ ਕਾ ਦੰਡ ਦੇਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਆਪਣੇ ਸਥਾਨ ਸੇ ਚਲਾ ਆਤਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਆਪਣੇ ਸਥਾਨ ਤੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਇਹ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਧਰਮੀਆਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦੇਣ ਲਈ ਆ ਗਿਆ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਸਭ ਦੇ ਹੱਥ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਪਾ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਯਹੋਵਾ ਉਤਰ ਆਇਆ ਹੈ ਬੁਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਅਪਰਾਧੀਆਂ ਕੋ ਦੰਡ ਦੇਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਦੇਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਆਪਣੇ ਸਥਾਨ ਸੇ ਚਲਾ ਆਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਆਪਣਾ ਮੂਹ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰੇਗੀ, ਔਰ ਘਾਤ ਕੀਓਂ ਕੋ ਔਰ ਅਧਿਕ ਨਾ ਛੁਪਾ ਰੱਖੇਗੀ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਖੂਨ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰੇਗੀ, ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਆਪਣਾ ਖੂਨ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰੇਗੀ ਔਰ ਘਾਤ ਕੀਓਂ ਕੋ ਔਰ ਅਧਿਕ ਨਾ ਛੁਪਾ ਰੱਖੇਗੀ। ਕਹਿੰਦਾ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੁਪਾ ਸਕਦੀ ਔਰ ਖੂਨ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰੇਗੀ, ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਵਿਵਾਦ ਨਿਕਾਲ ਦੇਗੀ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਿਰ ਲੁਕੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ। ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਕ੍ਰੋਧ ਸ਼ਾਂਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਜਦ ਤੱਕ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਸ਼ਾਂਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਲੁਕੋ ਕੇ ਰੱਖੋ। ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਹਲਕੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਵਚਨ 'ਚ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਜੋ ਵੀ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਉਹ ਹੀ ਪੂਰਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹ ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਮਹਾਂਮਾਰੀਆਂ ਫੈਲਣਗੀਆਂ, ਇਹ ਵੀ ਵਚਨ 'ਚ ਪੜਿਆ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਜਦੋਂ ਦਾ ਕ੍ਰੋਧ ਉੱਠ ਜਾਂਦਾ ਉਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਲੁਕੋ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਛੁੱਪ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਦ ਤੱਕ ਉਹਦਾ ਕ੍ਰੋਧ ਸ਼ਾਂਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਵਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਪੜਾਂਗੇ, ਮਤੀ ਦੀ ਅੰਜੀਲ 6 ਔਰ ਉਹਦਾ 6 ਵਚਨ ਵੀ ਪੜਾਂਗੇ। ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪੜਾਂਗੇ, ਪਰੰਤੂ ਜਬ ਤੂੰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੇ ਤੋ ਆਪਣੀ ਕੋਠੜੀ ਮੇ ਜਾ ਔਰ ਦੁਆਰ ਬੰਦ ਕਰ, ਔਰ ਬੰਦ ਕਰ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਸੇ ਜੋ ਗੁਪਤ ਮੇ ਹੈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ, ਤਬ ਤੇਰਾ ਪਿਤਾ ਜੋ ਗੁਪਤ ਮੇ ਦੇਖਤਾ ਹੈ ਤੁਝੇ ਪ੍ਰਤੀਫਲ ਦੇਗਾ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਇਹ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੁਪਤ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਗਏ ਹੋ ਤੇ ਆਪਣੀ ਕੋਠੜੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲਓ ਔਰ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੋ, ਜਿਹੜਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਗੁਪਤ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦਾ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਵੀ ਸੁਣੇਗਾ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਟਾਈਮ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਬਿਤਾ ਦਈਏ, ਤੁਸੀਂ ਕੋਠੜੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹੋ, ਉਹਦੇ ਕ੍ਰੋਧ ਦੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੋ। ਔਰ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਗੁਪਤ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਆਲਾ ਪਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਘਰੇ ਬੈਠ ਕੇ ਵੀ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਨੂੰ ਸੁਣੇਗਾ, ਉਹ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਗੁਪਤ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦਾ ਹੈ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ। ਇੱਕ ਵਚਨ ਲਾਸਟ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਾਈ, ਯਸ਼ਾਇਆ ਦੀ ਅੰਜੀਲ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ, 26 ਔਰ ਉਸਦਾ 3 ਵਚਨ। ਦੇਖੀ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਬਾਈਬਲ ਖੋਲ ਕੇ ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ
जिसका मन तुझ में धीरज धरे हुए है उसकी तू पूर्ण शांति के साथ रक्षा करता है क्योंकि वह तुझ पर भरोसा रखता है। हालेलुया। स्पष्ट लिखा है पियो, जिसका मन तुझ में धीरज धरे हुए है उसकी तू पूर्ण शांति के साथ रक्षा करता है क्योंकि वह तुझ में भरोसा रखता है। हालेलुया। वचन से स्पष्ट लिखा है कि जिसका मन तुझ में धीरज धरा हुआ है उसकी तू पूर्ण शांति के साथ रखता है। फिर भी चाहे वायरस चल रहा है, चाहे क्रोध है, परमेश्वर का वचन भी पूरा हो रहा है, लेकिन जिन्ना जिन्ना दा मन तेरे ते टिका हुआ है, धीरज धर के बैठे ने कि मेरा परमेश्वर मैनू बचाएगा, मेरा खुदावंद मेरे नाल है। हालेलुया। लिखा उसकी तू पूर्ण शांति के साथ रक्षा करता। हालेलुया। उनके ते विश्वास और रख के ईमान टका के बैठे हुए ने, जो उनके ते उम्मीद लगा के बैठे ने, जो भरोसा रख के बैठे ने, प्रार्थना कर रहे ने, अपनी कोठरियां दे विच जा जाके अपने घर च दुआवां कर रहे ने। बाइबल ने कहा परमेश्वर ही इस बीमारी तो फिर रक्षा करेगा। हालेलुया। हालेलुया। और लिखा है क्योंकि वह तुझ पर भरोसा रखता है, यहोवा पर सदा भरोसा रख, क्योंकि प्रभु यहोवा सनातन चट्टान है। कहता है यहोवा पर भरोसा रख, यहोवा पर सदा भरोसा रख, क्योंकि प्रभु यहोवा सनातन चट्टान है। सच कह रहे हैं कि परमेश्वर ही एक ऐसी सनातन चट्टान का मतलब होता है जिहड़ा सदा ठहर सकती है। यही एक मात्र सही चट्टान है जिहड़ी हर मुसीबत नू रोक सकती है, हर बीमारी नू रोक सकती है, हर समस्या नू रोक सकती है। तुसी इन दी ओट विच बैठे रहो, कोई भी मौत, बीमारी, तलवार, अकाल, जोखिम वचन तरीके सानू परमेश्वर के प्यार तो अलग नहीं कर सकती। वो सत्ता सनातन चट्टान दे तुसी ओट विच रहो, प्रभु की हजूरी विच बैठे रहो और प्रार्थना करते रहो कि जब तक उनका क्रोध शांत नहीं हो जाता इस दुनिया दे तो परमेश्वर है मंगो ते तो दिता जाएगा। स्पष्ट लिखा है कि मंगो तो तुसी मंगो खुदा तो कि प्रभु इन दिनों दे विच मैनू आत्मिक उन्नति बना के रख, खुदावंदा मेरी आत्मिक लाइफ बनी रहे और संसार दे उत्ते दया कर, और जिन्ना भी हो सके प्रार्थना करें और कुछ प्रेज भी हन वह भी तुसी रखो। और जो कोई पाप गुनाह, मैं एक बार फिर कहना चाहूँगा भैन भी, वो दुनिया दे विच कोई भी बचाने वाला नहीं है। कल एक वचन मैं पढ़ रहा सी, उन्दे विच लिखा है कि जदों वह फाड़ डाले तो कोई भी छुड़ाउन वाला नहीं है। इस टाइम वह फाड़ रहा है तो ही दुनिया दे विच कोई भी छुड़ाउन वाला दुनिया दे विच नहीं है। हालेलुया। जदों नाराज हो जाए कोई भी बचाउन वाला नहीं है, पूरा वर्ल्ड पूरी दुनिया नूं कोई भी बचाउन वाला नहीं है। इसलिए मेरे भैन भी प्रभु के अगे घुटन टेक के प्रार्थना करो कि खुदा माफ कर, क्योंकि तुसी जानदे हो तौबा और माफी पश्चाताप जदों आप करते हैं वह माफी लेके आती है। आमीन। खुदा तुहानूं बरकत दे, प्रभु तुहानूं आशीष दे। अपनी अखां नूं बंद करांगे, छोटी जी दुआ करांगा। प्रभु इस वचन के अकॉर्डिंग सब नूं आशीष दिओ, सब नूं बरकत दिओ। खुदा तेरी कृपा तेरी दया प्रभु इन्हां सबां दे उत्ते बनी रहे, तेरी आशीष प्रभु इन्हां दे उत्ते बनी रहे। धन्यवाद देता हूँ, जिस तरह हमेशा दुआ नूं सुनिया प्रभु अज भी सुने ते ग्रहण करें। प्रार्थना यीशु मसीह के सामर्थी और जिंदा नाम च मांगे, आमीन। हुण असीं तुहाडे लई प्रार्थना करन जा रहे हाँ। तुसीं जिथे भी जिस भी जगह पर बैठे हो अपनी अखां नूं बंद करके प्रार्थना करांगे। मैं मेरे परिवार दे नाल मिलके तुहाडे लई दुआ करांगा। रंग के लिए धन्यवाद, तारीफ करनी। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुदावंद यीशु तेरा धन्यवाद धन्यवाद। असीं प्रभु दे लई एक वर्ष गावांगे, इस वर्ष दे दरम्यान मैं तुहाडे लई प्रार्थना करांगा। मैनूं कापी दे दिओ। धन्यवाद यीशु तेरा तेरा धन्यवाद, तारीफ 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 तारीफ। हालेलुया। ओ यसु चुक लइयां ने सजावां मेरियां, यसु चुक लइयां ने सजावां मेरियां, मेरे यसु दियां रहमतां बतेरियां, मेरे यसु दियां रहमतां बतेरियां, यसु चुक लइयां ने सजावां मेरियां, यसु चुक लइयां ने सजावां मेरियां, मेरे यसु दियां रहमतां बतेरियां, मेरे यसु दियां रहमतां बतेरियां, यसु नाम एक
करने जा रहे हैं। जिसका कोई भी दर्द है, सारे अपने अखर बंद करके अपने सिरा चुका लो। खुदावन तेरा धन्यवाद करदा प्रभु, तेरी सामर्थ्य लोगों को छू ले। सारा दर्द यीशु के नाम से गायब हो जाए, सारा दर्द यीशु के नाम से गायब हो जाए। सारा कमर का दर्द, सारा दर्द यीशु के नाम से गायब हो जाए। सिर का दर्द गायब हो जाए। हर सोली पत्थर यीशु के नाम से गायब हो जाए। जिन्हें लोग खुदावन का इस टाइम खुदावन का देख रहे ने वीडियो, सब ब्लैस हो जाए। प्रभु तेरी सामर्थ्य उन्होंने छू लवे। खुदा यीशु तेरी सामर्थ्य छू ले और चंगे हो जाए। यीशु के नाम से चंगे हो जाओ। राइट नाउ जीसस नेम, राइट नाउ जीसस नेम, प्रभु तेरी सामर्थ्य होना चाहिए। आई प्ली खुदावंद तेरे नाम का विश्वास है कि आप मेरी दुआ सुन रहे हो। खुदावंद तेरा धन्यवाद, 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 धन्यवाद। खुदावंद खुदा तेरी तारीफ, तारीफ बाबा बा सखर रंद हालेलुया और री बाबा। प्रभु तेरी सामर्थ्य लोगों को छू ले। हाथ रख लीजिए अपने उस जगह पे जिस जगह पे तुम दर्द हो रहा है। प्रभु यीशु ऐसे टाइम चंगाई देने जा रहा है। जितने भी बीमारी यीशु के नाम से सारी बीमारी गायब हो जाए। हाथ प्रभु जी इन्हें तोड़ा बने, सामर्थ्य निकले, चंगाई आए यीशु के जिंदा और सामर्थ्य नाम में चंगाई। और गुरु पाए दिस करते हैं पवित्र आत्मा शुक्र ब्लास करे, चंगाई आए। इस टाइम हर बीमारी नु जड़ तो खत्म करना, खास करके कोरोना वायरस की इस बीमारी नु जड़ तो खत्म करना। प्रभु तेरे लहू दे विच लोकां नु टक देना है और इस बीमारी नु जड़ तो खत्म करना। प्रभु खुदावंद जो भी मेरे देश दे विच इस टाइम कोई कोरोना वायरस मरीज है, प्रभु सब चंगे हो जान। फिर आत्मा नु छू ले और चंगे हो जान यीशु दे नाम से, चंगे हो जान। प्रभु सब दे गुनाह पाप क्षमा करना। प्रभु मेरे देश ते दया कर, पूरे वर्ल्ड ते दया कर, इस बीमारी को बचाए। प्रभु जिन्हां नु कोई रोग बीमारी किसी तरह दी बीमारी है, सब बीमारी दूर हो जाए। जो भी दुष्ट आत्मा किसी ने परेशान कर लिया, सारी दुष्ट आत्मा एक एक छोड़ के दूर हो जानी यीशु मसीह। प्रभु तेरे लहू दे विच पा देना। आपने हमेशा दुआ प्रार्थना सुनी है खुदावंद, तेरा धन्यवाद करना। अज भी सुने ते ग्रहण करे प्रभु, ऐसे टाइम लोगों को चंगाई दे। तेरे दास की दुआ है प्रभु, एक टाइम पूरी कलीसिया नु छू ले, पूरी कलीसिया नु छू ले। खुदा जो वीडियो हम देख रहे हैं या इस तो बाद भी इसनों देखन, सब ब्लैस हो जाए, सब चंगे हो जाए यीशु मसीह के नाम से। खुदा तेरे दास की दुआ है रीबा बाबा, यस यस रा बाबा बाबा। खुदा दा आत्मा दस रहा है कि परमेश्वर दा आत्मा तुहानू छू रहा है रीबा बाबा, रीबा बाबा बाबा सखा रबा सखा यीशु मसीह के नाम से। हील हो जाओ यीशु के नाम से, राइट नाउ जीसस नेम, यीशु के नाम से। हर बीमार चंगा हो जाए, हर परेशान चंगा हो जाए यीशु के नाम से। प्रभु तेरे लहू दे विच पा देना, सब दी रक्षा करना खुदावंद। और प्रभु परमेश्वर प्रार्थना करने च मदद और सहायता करना खुदावंद। और इस टाइम लॉकडाउन दे विच भी खुदावंद सब लोगों की रक्षा करना खुदावंद। और प्रभु सेफ्टी दे विच भी आप इन्हां दी मदद और सहायता करना। बाकी समा तुहाडे हाथ सौंप दें पिता, प्रार्थना नूं स्वर्ग सुनो, ग्रहण करो। धन्यवाद और प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह दे सामर्थी और जिंदा नाम च दुआ मांगदे हां। आमेन, हालेलुया। करपियो तुसी वीडियो देख ही रहे हो और असी दो दिन तो बाद एक वीडियो पाया करांगे। तुसी अपने घर बैठ के वचन सुन सकते हो और प्रार्थना भी कर सकते हो। कोई भी दुखी बीमार हो तो फोन करके प्रार्थना कराइए, असी तुहाडे लई दिन रात दुआ करते रहांगे। परमेश्वर तुहाडी मदद करे, सहायता करे। आपने हमेशा दुआ खुदावंद मेरी दुआ नूं सुनिया है पिता, धन्यवाद करदे हो। सब लोगों ते फजल करे, प्रार्थना यीशु के नाम। आमीन। सबनों जय मसीह दी। खुदा आशीष ते बरकत।